नहीं बताना। एक सुनो, एक बच्ची जा रही थी जंगल में, भागी भागी वो गिर गई और वो रोने लगी। रोने लगी, रोने लगी। माँ कैसे रोई? उसने अपने भाई को आवाज दी। भाई भागा भागा आया, उसने कहा मेरी बहन। आगे वो गए, उन्होंने देखा एक घोड़ा जा रहा है। उन्होंने कहा चलो घोड़े पे बैठे, घोड़े पे बैठे। भाई तो बैठ गया, माँ डर गई। उन्होंने कहा यार घोड़ा नहीं, उतरे घोड़े से। आगे देखा एक रैबिट घास खा रहा है। एक रैबिट खाना खा रहा था। उधर उधर देखो, एक रैबिट खाना खा रहा था। माँ ने रैबिट को कान से उठाया, रैबिट ने मारी चीख और मामा निकल आई। मामा ने हमारे सर पे क्या किया? मामा ने और कहा सारे लाइन में जाके सो जा, इधर सो जा। जब वो उठे तो उन्होंने पानी में हाथ डाला और एक फिश निकाली। उधर उधर फिश कैसी? हाँ। और जब एक बंदर आया तो बंदर ने अटैक किया। कैसे अटैक किया? कैसे? और जनाब उन्होंने कहा चलो ये एक फ्रूट है, ये खाएं। वो खाया तो वो खट्टा नींबू था। खट्टा खट्टा। गुड गर्ल, तालियां बजाओ, तालियां बजाओ, तालियां। वेरी गुड।